अधिकांश आधुनिक इंजन में एक नॉक सेंसर होता है, जो इंजन ब्लॉक में लगे एक ट्रांसड्यूसर है जो कंपन को विद्युत संकेत में परिवर्तित करता है। यह संकेत इंजन नियंत्रण इकाई (ईसीयू) द्वारा संसाधित किया जाता है, जो समय से पहले दहन को नियंत्रित करने और इंजन को प्रदर्शन से समझौता किए बिना बचाने के लिए इंजन के इग्निशन टाइमिंग को गतिशील रूप से समायोजित करता है। आइए देखें कि यह सेंसर कैसे काम करता है। एक छोर पर हम ईसीयू की ओर जाने वाले कनेक्टर को देख सकते हैं। दूसरा छोर सीधे इंजन ब्लॉक में लगा होता है। आइए देखें कि इसके अंदर क्या है। सेंटर में सेंसर एलिमेंट है, एक पाइज़ोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल जो दबाव लागू होने पर वोल्टेज उत्पन्न करता है। सेंसर पर दबाव में इंजन के कंपन को बदलने के लिए एक काउंटरवेट और एक स्प्रिंग से युक्त एक असमली का उपयोग किया जाता है। जब इंजन ब्लॉक कंपन करता है तो ये कंपन सेंसर हाउसिंग में प्रेषित होते हैं, जिससे हाउसिंग और काउंटरवेट के बीच एक छोटा सा सापेक्ष गति उत्पन्न होती है। गति में यह अंतर पाइज़ोइलेक्ट्रिक एलिमेंट को संपीड़ित करता है, एक वोल्टेज उत्पन्न करता है जो स्प्रिंग के माध्यम से ईसीयू कनेक्टर तक संचालित होता है। यह रेसिस्टर ग्राउंड से जुड़ा होता है और शोर और हस्तक्षेप को कम करने और संभावित ओवरलोड से ईसीयू की रक्षा करने के लिए एक छोटे से करंट लीक के रूप में कार्य करता है। इस प्रकार का सेंसर कंपन की तीव्रता के अनुपात में एक संकेत प्रेषित करता है। जितने मजबूत कंपन होंगे, उतना अधिक वोल्टेज उत्पन्न होगा और एक नॉक के दौरान वोल्टेज में वृद्धि बहुत अधिक स्पष्ट होती है। यही कारण है कि ईसीयू में एक संदर्भ सीमा होती है और जब सेंसर संकेत उससे अधिक हो जाता है तो यह तुरंत इग्निशन टाइमिंग को पीछे कर देता है। यह ईसीयू को समय पर प्रतिक्रिया करने की अनुमति देता है, नॉक की क्षति को रोकता है और इंजन को अपने इष्टतम बिंदु पर चलने देता है। एक अन्य प्रकार का नॉक सेंसर रेजोनेंट सेंसर है, जो इंजन ब्लॉक से भी जुड़ा होता है। पिछले प्रकार के विपरीत, इसमें आमतौर पर कनेक्टर पर एक के बजाय दो पिन होते हैं। अंदर हमें फिर से एक पाइज़ोइलेक्ट्रिक एलिमेंट मिलता है जो ऊपर बताए गए समान सिद्धांतों पर काम करता है।